हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारे दरख्तों का पैसा वापस करो। PMJ-SY, AEE, JEE, अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कश्मीर नाउ और मैं हूं साजिद खान। इस वक्त हम तहसील बोनियार के इजारा गांव में हैं, जहां पर लोग पीसफुल प्रोटेस्ट पे यहाँ पर है और इन लोगों ने यहाँ पर जो है ये रोड बंद कर दिया है। इन लोगों का ये कहना है कि 2012 में ये जो PMGSY के अंडर ये जो रोड बना था, जिसमें लोगों के साथ एक वादे किए गए थे कि जिन लोगों की भी ज़मीन जाएगी, जिन लोगों के यहाँ पर पेड़ जाएंगे, उन लोगों को कंसर्न डिपार्टमेंट की तरफ से कंपनसेशन दी जाएगी। लेकिन इतने साल हो चुके हैं और इन लोगों का ये कहना है कि हमारे दफ्तरों में जाकर जूते घिस चुके हैं और अभी तक कोई डिपार्टमेंट जो है इस मसले को एंटरटेन नहीं कर रहा है। बार बार कंसर्न डिपार्टमेंट वहाँ पर जाने से इन लोगों को ये सुनने को मिलता है कि आज ये साहब नहीं आए हैं, आज वो साहब नहीं आए हैं, और जिनसे इतने साल जो है बीते चले गए। आज ये लोग तंग आकर यहाँ पर पीसफुल प्रोटेस्ट पे हैं और हम लोग इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इनके क्या डिमांड्स हैं और ये लोग क्या चाहते हैं। चीज़ लफज कि तुम पेमेंट दमो तुम कह तकलीफ कुलिन हंद पोस तुम त्रो तम मजीद गो फैसला यम सात यमो रोड तैयार कोर यमन त्रावन टील मेकदम त्रावन यमो कोर वादा अकिस चीज़स कि कुलिन हंद पेमेंट त्रो आन दोल सारे तम बाद हसा वो जमीन तम बाद वो जमीन 2013 मज गए PNC 4,50,000 रुपये ये 2012 मज 4,50,000 रुपये अलबत् PNC गए दिनस तल आव न दिनस तल आव न कह तम पत गो यह चीज़ कि तुम वो क्या जमीन बचामुत सो दोद आबदाद क्या वन दुत नमो कह ड्रेन दिस नमो जमींदार तम फालतू कि अहज आबादी गस ना गो नुकसान तुर तमस पे पोस सागदार सोन इस 50 डबल वनस हाक किलो लवाश बाजरस मज सह मकलियाव तम पत फसल क्या जमीन बचामुत तथ कि वन दुत ड्रेन दिस नमो कहें मेहरबानी अपील करा गवर्नमेंटस DC साहबस यह चीज़ अमुक क्या अगर यह DC साहब गरीब हन तहफुज क्या कोर अम गरीब लूक तुम DC साहब क्या पान मौक सह वुचन क्या लूक हकस पे या नहकस पे असल वन या खराब वन यह DC साहब कर मेहरबानी सह पान मौकस पे सह वुचन PMG कारकर्दगी यमो क्या गलत वन या PMG कह इल्ज़ाम लागा को गवर्नमेंट को छोड़ देती है किस लिए रोड के लिए। अगर हमने छोड़ा ज़मीन को बुराई बरादरी से उनको क्या करना था हमारे साथ, उसी तरीके में हमारे साथ वो उनको कॉपरेशन करना था, पैसा देना था। चाहे किसी का दरख्त था, चाहे किसी का मकान था, मेरा मकान भी गया है, ज़मीन भी गई है, दरख्त भी गए है। आज तक ये बोलते आज करेंगे कल करेंगे, आज करेंगे कल करेंगे। जाते हैं PMG दफ्तर हम, मगर वहाँ कोई नहीं होता है। बोलते हैं एक्जन साहब को वो गया है कोई दौरे पर, बोलते हैं जय साहब का आया है, शबीर साहब उसका नाम है, जावेद साहब वो गया है दौरे पर। बाद में रहे पटवारी साहब, 3 पटवारी बदल गए इस पालीपुरा हल्के में, 3 तहसीलदार बदल गए। क्यों बदल गए? इनको इस कागज़ को करिए ऊंचा तला, गड़ी ऊपर गड़ी तला। अगर हमने मकान भी छोड़े, ज़मीन भी, कम से पैसा तो दे दो ना आपको, देना ना। हम गरीब आदमी, हम कहाँ रोज़ाना हम चलते रहेंगे। इनकी मेहरबानी है PMG वाली की कि रोड इनका निकल गया, अब हम चुप करके हम रोड भी बंद करेंगे। आप अपना जिसके जहाँ ज़मीन है वो रोड हम आबाद करेंगे, छोड़ेंगे नहीं। यह आपको वादा है सबको, अगर आप ज़मीन छोड़ेंगे फिर आप हराम के लोग हैं अगर ये ज़मीन आप छोड़ेंगे। बिल्कुल मेरा 350 फुट लंबाई में रोड है, मैं खुद बंद करूँगा, मेरी ताकत है इंशाल्लाह, मेरे को मारेगा कोई नहीं। इतनी वसालत हमारे पास DC साहब को या इसको तहसीलदार को हमारी रिपोर्ट पहुँचाना। अगर हमारी पेंसी गई है 2013 में 4,25,000, किसने पैसा लिया है?
किसी को आपने फिर 13 में और हुआ है ना, किसी को पैसा लिया है किसी ने, उससे बाद फिर ज़मीन की हमारी कोई 15 कुनाल 15 कुनाल तथ गई नो पेंसी कोई दार भी दिसमस। मेरी रिक्वेस्ट है तहसीलदार साहब से, डीसी साहब से, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये नहीं बोलेंगे कि गलती PMGSY वालों की है, फर्स्ट ऑफ ऑल गलती हमारी है क्योंकि हमने उनके साथ कॉपरेट किया। हमें तो पहले उनके साथ कॉपरेट ही नहीं करना था। आज तो 10-12 साल हो गए जब से हमें ये रोड यहाँ से निकला है। मेरी ज़मीन ज़ीरो से स्टार्ट होती है, 3 जगहों पर मेरी ज़मीन जा रही है और दोनों साइड से जा रही है, ट्विन साइड से मेरी ज़मीन जा रही है। मैंने कभी भी इनको इनकार नहीं किया, मैं हमेशा इनके साथ कॉपरेट हो गया, चाहे तहसीलदार साहब है, नायल तबसर साहब है, चाहे एक्जन आया, चाहे AW आया, चाहे SDM साहब आया। यहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम थी, यहाँ 8-9 फुट रोड था, तकरीबन 10 साल तक वो प्रॉब्लम यहाँ दूर नहीं होगी। जब पिछले टाइम SDM साहब आ गए, मैंने SDM साहब से भी उस टाइम यहाँ पर कॉपरेट किया और यहाँ पर मैंने अपनी ज़मीन छोड़ी। SDM साहब ने उनको बोला कि इसकी यहाँ प्रोटेक्शन वाल देना, वो था तारिक साहब AW साहब हमारे, SDM साहब ने उनको कहा 10 दिन के अंदर अंदर इसकी यहाँ प्रोटेक्शन वाल देना। और जो इरीगेशन की ड्रेन है यहाँ से, वो पिछले 4 साल से हमें नहीं मिली। नवमरी गई मेन जमीन सब रोड तब अ कुन चीज इनकार ये सात सोर बार सोट जमीन मीन कुल जुलन गम साई बाह कुछ गम म्यान वनकन बाग इथे पे देवार बगैर ये गई नवमरी वन आज पगह दिमो देवार PMG वाले हे देवार मेन जमीन दित कहें वनकन माल कुजन सत माल हेत बोन वसित यमुक जुमार PMG वाल PMG वाले नवमरी गए आज तो पगह कर देवार दिन कहें मोन जमीन देवार बगैर वनकन माल कुजन सा बरदम ये माल हेत बोन वसित यमुक जुमार कुजनो जुमार आ PMG वाल जिम्मेदार आज पगह गई नवमरी गई कर आज पगह बाकी जीरोस पे लज देवार रोड बनाव कोन कह इनकार रोड नेरनस त्रा कुल त्रो जमीन। शुक्रिया साजिद साहब कि आपने यहाँ पर आने की ज़हमत की ताकि लोगों के मसाइल हुकाम बाला तक आप पहुँचा सकें। मेरी ये दरख्वास्त DC साहब से और गवर्नर साहब से मैं ये दरख्वास्त करता हूँ पूरे इलाके की तरफ से। पहली पूरा यारमन रोड 2012 में इसका काम शुरू हुआ क्योंकि ये रोड ऐसा था कि गांव के बीचों बीच और मकानात थे इसमें, ये कोई खंडरात का या जंगल या रोड नहीं था, ये तो गांव के बीचों बीच रोड था। बड़ी मुश्किलात थी इसमें, लेकिन गांव वालों ने पूरा कॉपरेट किया हमारे साथ। डिपार्टमेंट ने बोला कागजात बनाए, हम पेमेंट करेंगे। दरख्त काटे गए हमारे ज़मींदारों के, वो भी काटे बगैर पेमेंट के। हमने ज़मींदारों को मोटिवेट किया, इन्होंने कॉपरेट किया ज़मींदारों ने हमारे साथ, डिपार्टमेंट के साथ कि रोड बनना चाहिए। लेकिन इसमें कुछ मुश्किलात थी जिसकी वजह से हमें थोड़ा इसमें टाइम लगा कागजात बनाने में, लेकिन सब कुछ तैयार हो गया 2012 में। फिर 2013 में इसकी नोटिफिकेशन हुई, PNC हुई, आधा शजरा बना। आगे मुश्किलात थी, गाँव के बीचों बीच था, मकान आते स्ट्रक्चर आ रहे थे इसमें, उसके लिए टाइम चाहिए था। आधा शजरा बना, उसके बाद फिर साल इसका काम चला, फिर दोबारा इसका हम कराया, इन्होंने शजरा बनाया। पहली पूरा से कंप्लीट यारवन जहाँ तक एंड लास्ट घर टच होता है वहाँ तक इनका शजरा बना। फिर उन्होंने सबमिट कर दिया शजरा, फिर दोबारा इसको PNC लगी वहाँ पर DC ऑफिस। लोग भी गए, हम भी गए मिलकर वहाँ पर। उस टाइम पर हमारा जो एक्जन आज प्रेजेंट है, उस टाइम पर छुट्टी पर थे ये, तो शाहजहाँ साहब थे इंचार्ज। तो DC साहब ने वहाँ पर हमारा PNC स्टार्ट हुई, उन्होंने पूछा, उन्होंने बोला ये हमें पता ही नहीं है। एक्जन साहब ने बोला मुझे इस बार रोड का पता ही नहीं है, हमारी PNC कैंसिल हो गई। उसके बाद 1 साल होने लगा, अभी तक दोबारा हमारी PNC नहीं लगी। और जो दरख्त इसमें आए हैं 2012 से कटे हैं दरख्त लोगों के, ये बेचारे गरीब सफ़र कर रहे हैं, डिपार्टमेंट को सफ़र करवा रहा है। ये आकर मुझे पकड़ते हैं, सरपंच क्या कर, सरपंच की भी दौड़ है DC साहब तक, हुकाम वाला तक, लेकिन वो किसी का मानते नहीं है। ख़ासकर मैं PMG से बात कर रहा हूँ, वो तो टाल रहे हैं, सिर्फ अपना दीवारें वगैरह जो उनका अपना बिजनेस है वो चल रहा है इस रोड पर। वो ग्रेड रोड की ठीक नहीं है। आप देखिए यहाँ पर, ये मैं दिखा रहा हूँ, ये मोड़ है आपका, ये इसका थोड़ा आप फोकस करें इसकी तरफ। ये मोड़ हमारा है, देखिए ये मोड़ ग्रेड क्या है इसकी। यहाँ पर छोटी गाड़ी हमारी फर्स्ट गियर में चढ़ती है, तो फिर हम खुद लोग निकालते हैं। फिर जेई की क्या ज़रूरत है हमें, हम खुद निकालते फिर रोड। जैसे हम मनरेगा में रास्ते बनाते हैं, हम खुद फिर रोड बना सकते थे। जेई जहाँ पर तैनात है वो क्यों ग्रेड को चेक नहीं करते? कहाँ पर दीवार लगनी है वहाँ पर दीवार लगाओ, जहाँ पर नहीं ज़रूरत है वहाँ पर मत लगाओ। स्ट्रक्चर जहाँ पर किसी का ज़मीन जा रही है वहाँ पर लगाओ। ये सामने वाला ये एरिया, ये देखिए आप, इसकी तरफ आप थोड़ा फोकस कीजिए। ऊपर इसके बाग है, कटी है, कोई दीवार नहीं लगी है, बिला वजह दीवारें दे रहे हैं।
और इनने बिजनेस बनाया ये। मैं साफ ये कहना चाहता हूँ आपकी वसादत से डीसी साहब को कि आप इसकी इंक्वायरी कराएं डिपार्टमेंट को, तो क्यों बिला वजह, और लोगों ने ज़मीनें भी छोड़ी हैं। अब ये कुछ बोलते हैं हम नई चिट्ठी लिखी है, हमने AWE साहब बोल रहे हैं हमने नई चिट्ठी लिखी है, दोबारा इसका शजरा बनाए। 2012 से 2019 आ गया, तो दोबारा आप कौन सा शजरा बनेगा हमारा? ज़मींदारों ने ज़मीनें छोड़ी हैं, कोई ज़मींदार इनकार नहीं करता है, खुद डिपार्टमेंट वाले दीवारें भी लगा रहे हैं, उसमें ज़मींदारों का क्या कसूर है? ज़मींदारों ने अपनी तरफ ज़मीनें छोड़ी हैं, दरख्त छोड़ दिए। लिहाजा मेहरबानी करके हमारी ये बात आप आगे तक पहुँचाए ताकि ज़मींदारों को पेमेंट हो, फिल फॉर इनके दरख्तों को पेमेंट हो। तब तक इन लोगों ने काम बंद करके रखा है और ये तब तक काम नहीं लगाने देंगे। इनका कहना ये है तब तक ये काम नहीं लगाने देंगे जब तक न इनको ज़मीन की PNC हो और दरख्तों की पेमेंट होनी चाहिए। 2012 थी ये रोड इथों स्टार्ट की तक किसी ज़मींदार सुन एतराज़ नहीं किया कि असां सुन कोशिश की थी कि रोड निकलना चाहिए, मगर इन्हें सुन असां इकरार किया कि तब असां तुस्ते बूटे जड़ा गए सी, ज़मीन गए सी, मकान गए सी, उसको पैसा मिल गए सी ना। असियां कूलां करे रहियां जे असियां ज़मीन में जड़ियां भाग फालतू रही थी, वो कूलां खत्म हो गई। ये कूला सी, ये कूलां सारियां खत्म, आबिया ज़मीन या कूलां सारियां खत्म, कोई कूल भी मौजूदा नहीं रही। उसके बाद अगर ज़मीन का हमने नहीं छोड़ा, 2013 में एक कीमत हुई, उसके बाद कोई ज़मीन रह गई, उसके बाद 13 में जी 2013 में और ज़मीन उन्होंने ली, वहाँ कोई थोड़ा झगड़ा था, ज़मीन जब वो तो फैसला हुआ तब और ज़मीन उसको उन्होंने ले ली, उसकी पेंसी भी ना, या इसकी ना उसकी ना, कुछ भी ना, और हमारी आबिया ज़मीन जो है वो भी बैठी हुई है। अब सब कुछ छोड़ो तो पैसा हमें आज तक नहीं मिला। जैसे कि आप सभी लोगों ने देखा कि ये जो लोगों की नाराज़गी है, किस तरह से लोगों ने ये नाराज़गी बयान की PMGSY डिपार्टमेंट की, क्योंकि इन लोगों का ये कहना है कि अभी तक जो इनके लीगल डिमांड्स थे वो अभी तक पूरे नहीं किए गए हैं, जिसकी वजह से ये PMGSY डिपार्टमेंट से बड़े ही नाराज़ है। और ये लोग कंसर्न डिपार्टमेंट से और DC साहब से यही अपील कर रहे हैं कि जल्द से जल्द जो है इनकी जो लीगल डिमांड्स है वो पूरी होनी चाहिए। और DC साहब से ये भी रिक्वेस्ट करते हैं कि DC साहब एक बार यहाँ पर ज़रूर आकर विज़िट करें, खुद आकर यहाँ पर ये देखें कि PMGSY ने यहाँ पर कैसा काम किया है। कैमरामैन मीर फारूक के साथ मैं साजिद खान, कश्मीर नाउ के लिए। एक खास इत्तला कि आपको तलाश है सेकंड हैंड लैपटॉप, नए लैपटॉप, कंप्यूटर एसेसरीज, CCTV, DSLR कैमरास की, तो परेशान मत हो जाइए, बिना वक्त जाए किए तशरीफ ले आइए समी कम्युनिकेशंस, जहां पर होम डिलीवरी भी मुयस्सर है। राब्ता करने के लिए डायल कीजिए 7006 374344।